जो इंडक्शन देख रहे हैं दोस्तों, ये इंडक्शन दोस्तों हमने जब ऑन किया दोस्तों, यहाँ पर देखिए, ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा बीप का साउंड आके हमारा फिर से बंद हो रहा है दोस्तों। चलिए पहले हम सप्लाई को यहाँ से हटाते हैं दोस्तों। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, मल्टीमीटर को हम बाजार के रेंज में रखेंगे दोस्तों। हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर जो हमारा सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आता है दोस्तों, वो हमारा यहाँ पर जो हमारा मेन पावर बटन है दोस्तों, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम आता है दोस्तों। चलिए हम इस पावर जो हमारा स्विच है दोस्तों, इसको हम टेस्ट करेंगे दोस्तों। हमारा ये पावर स्विच का पिन यहाँ पर, ये हमारा एक ब्लैक है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हमने जब स्विच को यहाँ पर पुश किया दोस्तों, यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारा कोई कंटिन्यूटी बता नहीं रहा है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा कोई सा भी कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है। ये देखिए दोस्तों, इसका मतलब ये जो हमारा पावर स्विच है दोस्तों, इसमें हमारा प्रॉब्लम है दोस्तों। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इस टाइप का हम एक स्विच का उपयोग करेंगे दोस्तों। पहले हम सोल्डर को हिट करते हैं दोस्तों। यहाँ से हम क्या करेंगे, जो हमारा ओल्ड वाले जो हमारा पावर स्विच है दोस्तों, इसको हम यहाँ से डिसोल्डिंग कर देंगे दोस्तों। यहाँ से हमारा ये ओल्ड वाले जो हमारा पावर बटन है दोस्तों, ये हमारा डिसोल्डिंग हो चुका है दोस्तों। हम इसको साइड में रखेंगे। अब हम यहाँ से अब दोस्तों हम सोल्डर की मदद से हम यहाँ पे इसको फिक्स कर देंगे दोस्तों। क्या करेंगे, सप्लाई देके हम फिर से दोस्तों हम सीरीज़ में सप्लाई देंगे दोस्तों। आपके सामने यहाँ पर हमने सप्लाई डाला दोस्तों। यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमारा फिर से बंद हो गया है दोस्तों। अब क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर जो हमारा पावर बटन उसको हम प्रेस करेंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हमारा इंडक्शन हो चुका है दोस्तों। हमारा इंडक्शन जो दोस्तों, ये हमारा वर्क कर रहा है दोस्तों। ये देखिए, दोस्तों यहाँ पर जो हमारा इंडक्शन है दोस्तों, वो हमारा ऑन हो चुका है दोस्तों। चलिए हम इसको बंद करते हैं दोस्तों।